नमस्कार दोस्तों, आप है द नॉलेज के साथ और आज हम सुनेंगे अंतरिक्ष की, हमारे सूर्य की और विविध ग्रहों की आवाज। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि अंतरिक्ष में आवाज मौजूद नहीं होती, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। अंतरिक्ष में भी विविध आवाजें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में होती है, जो यूं तो हमारे लिए सुन पाना असंभव है, लेकिन आज विविध उपकरणों द्वारा अंतरिक्ष में मौजूद इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में कन्वर्ट किया जा सकता है, जिसके कारण हम अंतरिक्ष में मौजूद आवाजें सुन सकते हैं। याद रहे कि इन आवाजों को विविध प्लैनेट्स के चुंबकीय क्षेत्र से लिया जाता है और उन्हें ध्वनि तरंगों में कन्वर्ट किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम सुनते हैं विविध ग्रहों की आवाज। और अगर हो सके तो आप हेडफोन्स को जरूर पहन लीजिए, ताकि आपको ये आवाजें ज्यादा स्पष्ट रूप से सुनाई दे। बुध ग्रह की आवाज। शुक्र ग्रह की आवाज। हमारी पृथ्वी की आवाज। मंगल ग्रह की आवाज। गुरु ग्रह की आवाज। शनि ग्रह की आवाज। यूरेनस ग्रह की आवाज। नेपच्यून ग्रह की आवाज। सूर्य की आवाज। प्लूटो की आवाज। चंद्र की आवाज। ब्रह्मांड की आवाज। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर सब्सक्राइब करें द नॉलेज को और बेल आइकन को जरूर बजाएं। टेक केयर।